हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू अनदर सेट ऑफ वीडियोस फॉर केवीएस पीजीटी। अब तक इस वीडियो से पहले हम केवीएस पीजीटी के अंदर 2016-17 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर चुके हैं और इस वीडियो के अंदर हम 2013 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे थे। 2013 के टेक्निकल पार्ट के अंदर हम क्वेश्चन नंबर 130 तक सॉल्व कर चुके थे और अब हम क्वेश्चन नंबर 131 से लेकर इस वीडियो के अंदर क्वेश्चन नंबर 140 तक सॉल्व करेंगे, यानी कि 2016 टिल क्वेश्चन नंबर 140। सो लेट अस स्टार्ट। सो इफ यू वांट टू डाउनलोड द वीडियो प्रेजेंटेशन दैट वी हैव यूज्ड इन दिस वीडियो, देन यू कैन विजिट आवर वेबसाइट व्हिच इज www.digimentor.com। सो digimentor.com। सो यू कैन विजिट आवर वेबसाइट digimentor.com। ओवर देयर अगर आप डाउनलोड सेक्शन में जाएंगे तो डाउनलोड सेक्शन में आपको इस वीडियो के अंदर यूज़ की गई प्रेजेंटेशन की पीडीएफ कॉपी मिल जाएंगी। उसके अलावा आप हमारे कोर्सेज सेक्शन में जाकर हमारे कोर्सेज के बारे में भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। सो लेट अस स्टार्ट। सो वी विल स्टार्ट विद द क्वेश्चन नंबर 131। दिस 131 क्वेश्चन, दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम जावा एज यू कैन सी। सो देर माइट बी सम मिस्टेक्स इन द क्वेश्चन, बट अगेन विल एज्यूम दैट द क्वेश्चन इज करेक्ट। So we have a main class. Now here in this class they are saying from the following Java code determine the attributes of the class student. So we have a class student. In this class student we have two variables, which is the variable name and the variable marks. And now we have the main function. So generally what happens is we assume that Java is a pure object-oriented programming language. That means everything should reside within a class. So even if you have a method, now that method should also reside within a class. But again, here this method is not in this class, so there might be some printing mistake. But anyways, so in this case, they're asking what are the attributes of this particular class. So first of all, we have to understand what are the attributes. So you can see an attribute is a public variable inside the class or object, or an attribute is a named property of a class of its type. So for example, here I've created two objects. So one is the object S1 and second one is the object S2. So with the object S1 and S2, we can access the name and the marks. So we can do S1.name and we can do S1.marks. So when we'll say what are the attributes of this class, so we can say both here this S1, S2 can access this name and the marks. So we can say that attributes are name and marks. So this question is from HTML. Very simple question. They are saying if a user is not able to see the image on the web pages, the text that is displayed in place of the image is specified by which of the following attribute in HTML. So we'll see a very simple example of this, as this is a very easy example here. So in this case, you can check. So I'm using an image tag. So image source is equal to smiley.gif and alt is equal to smiley.face. It means when this GIF is available, then this GIF will be displayed onto the web page. Agar ye GIF available hai, to ye web page ke upar display hoga. If the GIF is not available, in that case, this smiley face will be written. Agar ye GIF available nahi hai, to us case mein smiley face web page ke andar written hoga. So in this case, the tag that we have used is alt. So correct answer is option number 4, that is alt. Now the next question is a general question from programming. They are saying an array is dash. So an array is probably the most widely used data structure, that is true. It is a homogeneous data structure, that is also true. A random access is also true. So correct answer is all of the above, which is option number 4. So what do you mean by homogeneous? Homogeneous means an array stores all the data of same type. Stores data of same type. For example, if you create integer ARR with three locations. So this is representing an array, and this array we are only going to store integer numbers. So in case of arrays, we can store same kind of data type. That is why we call them as homogeneous. Second is random access. Obviously, we can access any index location randomly. We just have need that number from where, index number from where you want to access the data. Now this is, I feel this is a very, you know, confusing question, because the statement is not clear. They are saying dash are used to access data on secondary sequential access stores such as disk and tapes. So here I feel the answer is record,
but I'm not sure. Registers cannot be answer, and array and sequences, they are also not answer. But I feel the correct answer is option number 3. The statement is not correct. I mean, statement is not clear. So you can message or you can just comment on the comment box to find the correct answer of this question. Agar aapko iska answer pata hai, ya fir aap iska answer assume kar, guess kar sakte hai, to please try to answer this question on the comment box. This will help other students. Now question number 35 is from the sorting. So what is sorting? A process of rearranging a given set of object in specific order to facilitate the later search of members of the sorted set is relevant and essential activity, particularly in data processing. So here all of these are the correct answers. So sorting kya hai? Dekho, sorting ke andar agar aapke paas kuch data given hai, let us say data hamare paas hai 4, 3, 9, 1, 0, 2. अब इस डेटा को आप किसी ऑर्डर के अंदर अरेंज करते हैं तो उसे सॉर्टिंग कहते हैं. चाहे आप इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करें या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करें या किसी अपने पर्टिकुलर ऑर्डर के अंदर अरेंज करें, दैट इज़ अ प्रोसेस ऑफ सॉर्टिंग. और सॉर्टिंग से बेनिफिट ये होता है कि जब हम बाद में इसको सर्चिंग करेंगे तो सर्चिंग के लिए हमें कम टाइम लगेगा. सो जनरली वी कैन अप्लाई बाइनरी सर्च ऑन सॉर्टेड डेटा, और जो बाइनरी सर्च है दैट इज टेक ऑर्डर्स ऑफ log n time, which is better than order of n. So sorting से हमें searching time complexity भी कम लगेगी. And the third one is, it is obviously very important to do sorting when you want to process some data. So correct answer is option number 4 in this case. Now question number 36 itself is a very it is not very clear question. So they are giving a tray. Now they are asking the figure below represents dash sort. If figure इसमें से कौन सा sort represent करता है? पहला option है bubble sort. Second is shake sort. Actually shake sort के नाम से कुछ नहीं है हमारे पास, we have shaker sort. So जो shaker sort है that is a variation of bubble sort. And then we have tree sort, and then we have insertion sort. So let me explain all of these sorts one by one so that you can understand what is the difference between all these sorts. The first one is a bubble sort. So assume we have the data which is 5, 4, 3 and 9. अगर आपको इस पर बबल शॉट लगाना है तो सबसे पहले आप 5 और 4 को कंपेयर करो. एज्यूम आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, सो यू आर गोइंग टू मेक 4, 5, 3 एंड 9. और फिर आप 5 और 3 को कंपेयर करो, सो अगेन हमारे पास डेटा हो जाएगा 4, 3, 5 एंड 9. और फिर 5 और 9 को कंपेयर करो, तो ये आपका फर्स्ट पास होगा. फर्स्ट पास में जो सबसे बड़ा डेटा है वो अपनी करेक्ट पोजिशन पर आ जाएगा. उसके बाद आपको सेकेंड पास करना होगा. सो सेकेंड पास के अंदर हम पहले 4 और 3 को कंपेयर करेंगे, सो आपके पास डेटा हो जाएगा 3, 4, 5 and 9. और फिर 4 और 5 को कंपेयर करेंगे, सो देर इज़ नो प्रॉब्लम. एंड अगेन वी कैन हैव थर्ड पास जहाँ पर हम 3, 4 को कंपेयर करेंगे. तो बेसिकली हम बबल की तरह कंपेयर करते हैं. सो बबल सॉर्ट में हम एक डायरेक्शन से दूसरी डायरेक्शन की तरफ चलते हैं. आई होप आपको पता होगा, आपने मेरे वीडियो से बबल सॉर्ट को पढ़ा है. लेकिन जब हम शेकर सॉर्ट की बात करते हैं तो शेकर सॉर्ट इज अ बबल सॉर्ट इन बोथ द डायरेक्शंस. कहने का मतलब क्या है, पहले आप बबल सॉर्ट को इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन पर लगाएंगे जब तक आप एंड तक नहीं पहुंच जाते, यानी कि पहले 5 और 4 को कंपेयर करेंगे, फिर 4 और 3 को कंपेयर करेंगे, फिर 3 और 9 को कंपेयर करेंगे. अकॉर्डिंगली आप अपने डेटा को चेंज करते रहेंगे. आई मीन टू से If you have 5, 4, 3 and 9, तो पहले 5 और 4 कंपेयर करेंगे तो आपके पास डेटा हो जाएगा 4, 5, 3 and 9. फिर 5 और 3 को कंपेयर करेंगे तो डेटा हो जाएगा आपके पास 4, 3, 5 and 9. फिर 5 और 9 को कंपेयर करेंगे तो आपके पास कोई भी चेंज नहीं होंगे. लेकिन रेदर हम यहाँ से दोबारा से बिगिनिंग से स्टार्ट करें, बट रेदर हम एंडिंग से ही दोबारा से स्टार्ट करेंगे. अब तो हमारे हम 9 और 5 को कंपेयर करेंगे, फिर उसके बाद 3 और 5 को कंपेयर करेंगे, और फिर 4 और 3 को कंपेयर करेंगे, यानी कि 3 और 4. तो आपके पास जो सॉर्टिंग है वो दोनों डायरेक्शन से होंगी. सो बबल सॉर्ट जो है वो बिगिनिंग से एंड की तरफ ही चलता है इन एवरी पास. और जो शेक सॉर्ट है वो बबल सॉर्ट ही है, लेकिन होगा क्या कि पहले बिगिनिंग से एंड तक जाएंगे, फिर एंड से बिगिनिंग तक जाएंगे, फिर बिगिनिंग से एंड तक जाएंगे, फिर एंड से बिगिनिंग तक जाएंगे, इस तरीके से. सो शेक सॉर्ट इज अप्लाइंग बबल सॉर्ट फ्रॉम बोथ द डायरेक्शंस. इट इज अप्लाइंग बबल सॉर्ट फ्रॉम बोथ डायरेक्शंस. ओके, सो लेट अस सी व्हाट इज अ ट्री सॉर्ट देन. सो ट्री सॉर्ट इज बेसिकली यू हैव टू क्रिएट अ बाइनरी ट्री विद ऑल द डेटा एलिमेंट्स. और फिर उस बाइनरी ट्री का अगर हम एक इन ऑर्डर ट्रेवर्सल करते हैं तो हमें डेटा सॉर्टेड ऑर्डर में मिलता है. अब फॉर एग्जाम्पल लेट अस से एक बाइनरी ट्री है, अगर मैं इसके इन ऑर्डर ट्रेवर्सल करूँगा तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पे इन ऑर्डर इस ट्री का. सो इन ऑर्डर इज 4, 44, 44, 55, 12, 12, 12, 42. फिर उसके बाद आएगा आपके पास 06, फिर आएगा आपके पास 94, 18, 18,
06, 06, 06 एंड 67। तो यानी कि अगर आप एक बाइनरी इस एक डेटा से आप बाइनरी ट्री बनाएंगे और उस बाइनरी ट्री का अगर आप इनऑर्डर करेंगे तो इनऑर्डर से आपको सारा डेटा सॉर्टेड ऑर्डर में ही मिलेगा, तो उसको हम बोलते हैं ट्री सॉर्ट। सो ये ट्री सॉर्ट को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा बिकॉज ये जो इनऑर्डर डेटा है ये सॉर्टेड ऑर्डर में नहीं है, तो यहाँ पर ट्री सॉर्ट भी करेक्ट आंसर नहीं है और नेक्स्ट ये इंसर्शन सॉर्ट भी करेक्ट आंसर नहीं है। तो आई डोंट नो व्हाट दे वांटेड टू आस्क विद दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, बट आई फील अगर आप दो दो एलिमेंट्स को कंपेयर करना चाहते हैं यानी कि 44 55 को, फिर अगर आप दो दो एलिमेंट्स को ही कंपेयर कर रहे हैं इन एवरी टाइम, तो आप एक तरह से बबल सॉर्ट की तरह से यहाँ पर चलेंगे, तो आई फील द आंसर माइट बी बबल सॉर्ट बट इट इज़ मेरे हिसाब से करेक्ट आंसर नहीं है बिकॉज एक बबल सॉर्ट की प्रॉपर प्रोसेस को नहीं शो कर रहा। बट अगेन एक बबल सॉर्ट में जिस तरीके से हम दो दो आइटम्स को कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर हम आइटम्स को ही कंपेयर कर रहे हैं, सो करेक्ट आंसर शुड बी ऑप्शन नंबर 1 इन दिस केस। नाउ क्वेश्चन नंबर 37। अब ये जो क्वेश्चन है ये बेसिकली आपके सिलेबस में एक तरीके से नहीं है, इस सिलेबस में क्वेश्चन नंबर 37 कहीं पर भी डिफाइंड नहीं है। इस क्वेश्चन में अगर आपको जनरल नॉलेज है तभी आप इसका आंसर कर पाएंगे, अदरवाइज इस क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाएंगे। आई सजेस्ट किस तरह के क्वेश्चन को आप एग्जाम में छोड़ भी सकते हैं, चाहें तो इस पर आप गेस भी कर सकते हैं। तो बेसिकली हिल्बर्ट कर्व होता क्या है, सो यू कैन सी हिल्बर्ट कर्व, ये है आपके पास हिल्बर्ट कर्व ऑफ डिग्री 1, दिस इज डिग्री 2 एंड दिस इज डिग्री 3 हिल्बर्ट कर्व। मैं हिल्बर्ट कर्व के बारे में ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ बिकॉज एग्जाम में आपको इसकी कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर 1, बस मैंने आपको आंसर बता दिया है। अगर आप चाहें तो मैं कंप्लीट टॉपिक कवर कर सकता हूँ हिल्बर्ट कर्व के बारे में, आप मुझे बता सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 138। अभी जो क्वेश्चन नंबर 138 है इट्स वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड ईजी क्वेश्चन। दे आर सेइंग इंटरनल लिंकिंग विद रिस्पेक्ट टू HTML मीन्स, इंटरनल लिंकिंग होता क्या है। पहला, लिंकिंग वन पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट ऑन वन कंप्यूटर टू अनदर पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स और सम अदर कंप्यूटर, दिस इज रॉन्ग। सेकंड, लिंकिंग वन पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट ऑन वन कंप्यूटर टू अनदर पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट ऑन सम अदर कंप्यूटर, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग। लिंकिंग वन पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट टू अनदर पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट पार्ट ऑफ द सेम डॉक्यूमेंट एंड लिंकिंग वन पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट टू अनदर पार्ट ऑफ डॉक्यूमेंट ऑन द सेम कंप्यूटर। सो आई फील द करेक्ट आंसर शुड बी ऑप्शन नंबर 4, इट्स नॉट बी ऑप्शन नंबर 3। सो करेक्ट आंसर शुड बी ऑप्शन नंबर 4। Now question number 139. So again in this question, they are saying what is the following? I mean this following figure is representing which of the following? So I think it is representing a binary tree. So correct answer is option number 1. Now question number 140. And this 140 question is from SQL. They are saying the command used to see the fields of a table along with their data types in SQL. तो SQL में आप कौन सी कमांड को यूज़ करेंगे किसी टेबल और उसके डेटा टाइप्स को जानने के लिए। सो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर 3। सो लेट मी शो यू वाई द ऑप्शन नंबर 3 इज द करेक्ट आंसर। दिस इज अ वेरी सिंपल एग्जाम्पल ऑफ दिस। आप इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं आई कैन यूज़ SQL कमांड। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास एक टेबल है यूज़र इन्फो, सो आई कैन यूज़ डिस्क्राइब। सो DES जो है वो दो तरीके से यूज़ होता है। यहाँ पर जो DES की बात की गई है ये आपके पास डिस्क्राइब कीवर्ड की बात की गई है, हम सॉर्ट डिसेंडिंग ऑर्डर की बात नहीं कर रहे हैं। तो डिस्क्राइब कीवर्ड को हम कई बार डिसेंडिंग ऑर्डर के सॉर्टिंग में भी कंफ्यूज कर देते हैं। तो अगर आप डिस्क्राइब यूजर इन्फो टेबल पे आप अप्लाई करेंगे तो हमें उस टेबल के अंदर जो भी कॉलम है वो सभी कॉलम मिलेंगे और उन सभी कॉलम के अंदर जो भी आपके पास टाइप इन्फॉर्मेशन है तो सभी आपको यहाँ पर मिलेगी। सो करेक्ट आंसर टू द वन क्वेश्चन 140 इज ऑप्शन नंबर 3, दैट इज डिस्क्राइब मैनेजर।